ये एक लिथियम बैटरी है, इसकी हम रिपेयर करेंगे। इसमें 60 सेल लगे हुए हैं, 30 इस पार्ट में है, 30 दूसरे पार्ट में है। एक BMS लगा हुआ है। तो इसकी जो ख़राब सेल हैं उन्हें हम निकाल कर इनकी रिपेयर करेंगे, उनकी जगह ये सेल लगाएंगे। ये आप दे सकते हैं 3.2 वोल्ट का एक सेल है और 6000 mAh की एक सेल की पावर है।